हे गाइस, वेलकम टू अभिनी ऑटो व्लॉग्स। आज हम लोग बात करने वाले हैं ऑल न्यू Hyundai वर्ना 2020। आज मैं आपको बताऊंगा इसके अंदर आपको कौन से इंजन ऑप्शंस मिल जाएंगे, क्या इसका इंटीरियर रहने वाला है, क्या एक्सटीरियर रहने वाला है और कौन कौन से आपको इसके अंदर वेरिएंट्स देखने के लिए मिल जाएंगे और क्या इसके कलर ऑप्शंस रह सकते हैं। सो गाइस, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि डेली मैं आप लोगों के साथ कार से रिलेटेड न्यूज़, रिव्यूज़, वॉक अराउंड वीडियोज़ अपलोड करता रहता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके इंजन ऑप्शंस के बारे में। इंजन ऑप्शन इसके अंदर आपको 3 इंजन ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएंगे। 1.5 लीटर का पेट्रोल, 1.5 लीटर डीजल एंड 1.0 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन। वहीं अगर मैं बात करूं इसके ट्रिम्स की तो आपको इसके अंदर मिल जाएंगे, पेट्रोल के अंदर 5 ट्रिम्स मिलेंगी, SX, SX ऑप्शनल, SX IVT एंड SX ऑप्शनल IVT। वहीं अगर डीजल की बात करूं तो उसके अंदर आपको मिलेगा S+, SX, SX ऑप्शनल, SX AT एंड SX ऑप्शनल AT। तो टोटल आपको 10 ट्रिम्स देखने के लिए मिल जाएंगी। वहीं अगर मैं इसके कलर ऑप्शंस की बात करूं तो कलर्स आपको मिलेंगे फैंटम ब्लैक, फेरी रेड, पोलर वाइट, टाइफून सिल्वर, टाइटन ग्रे एंड स्टेरी नाइट। सो टोटल आपको 6 कलर ऑप्शंस के अंदर मिलेंगे। वहीं अगर मैं बात करूं इसके एक्सटीरियर की तो एक्सटीरियर में आपको देखने के लिए मिलेगा जो इसका फ्रंट है वो आपको बिल्कुल न्यूली रीडिज़ाइंड इसका बम्पर। फ्रंट में आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलेंगे जो कि LED प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स होंगे। अगर आप अंडरनीथ की बात करते हैं तो वहाँ पर भी आपको प्रोजेक्टर फॉग लैम्प्स मिलेंगे, LED DRL, LED हेडलैम्प्स और LED टेल लाइट्स भी आपको देखने के लिए मिलेगी इसके बैक में। वहीं जो बैक का जो बम्पर है उसको भी ऑल न्यू बना दिया गया है और इसके अलॉय व्हील्स होंगे वो होंगे डुअल टोन डायमंड कट अलॉय व्हील्स, जो कि इस बार आपको न्यू देखने के लिए मिल जाएंगे। सो गाइस, ये था कुछ ओवरऑल चेंज जो आपको एक्सटीरियर में देखने के लिए मिलेगा। बाकी अगर मैं इंटीरियर की बात करूं तो इंटीरियर में भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेंगे। इस बार आपको न्यूली रिवाइज इसका इंटीरियर मिलेगा। डुअल टोन बेज एंड ब्लैक कलर का इंटीरियर होगा। फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर विद कलर्ड TFT जो MID होगी वो कलर्ड MID होगी। लार्ज फ्लोटिंग टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट डिस्प्ले जो सपोर्ट करती है एप्पल कारप्ले एंड एंड्रॉयड ऑटो। साथ ही इसके अंदर 45 ब्लू लिंक कनेक्टिविटी फीचर्स मिल जाएंगे और ये कार होने वाली है कनेक्टेड कार जो कि ब्लू लिंक की ऐप को सपोर्ट करेगी। वहीं आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स, वायरलेस चार्जर, लेदर ऐप स्टीयरिंग व्हील, रीडिजाइंड AC वेंट्स, रियर USB चार्जर, engine start stop button, ventilated seats, लगेज नेट एंड हुक्स, RKMS प्रीमियम साउंड का सिस्टम भी इसके अंदर अवेलेबल होगा। बाकी जो इसका बूट है वो आपको इस बार इलेक्ट्रॉनिक बूट मिलेगा जो कि स्मार्ट ट्रंक है। ट्विन टेप मफलर डिज़ाइन मिलेगा जो आपने सेम क्रेटा के अंदर देखा है। जो उसका एग्जॉस्ट है वहाँ पर आपको ट्विन टेप मफलर मिलेगा जो कि एक काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टियर लुक कार को दे देता है। सो गाइस, ये थी कुछ ओवरऑल डिटेल अबाउट ऑल न्यू वर्ना 2020 जो कि राइवल करने वाली है होंडा सिटी को, जो नेक्स्ट मंथ लॉन्च होने वाली है। सो गाइस, आपको वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट करके बताना। बाकी ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।